स्प्लिट एसी में कभी भी गैस चार्ज कर रहे हैं तो आपको एक चीज़ को ध्यान देना होगा कि जिस एसी में गैस डाल रहे हो वो कौन से नंबर का गैस है। कभी अगर 22 नंबर के गैस में आप 32 नंबर डाल देंगे या 410 डाल देंगे तो कंप्रेसर ख़राब हो जाएगा और कंप्रेसर ब्लास्ट होने का भी डर है। तो कभी भी गैस डालें तो मेक श्योर हो जाए कि किस नंबर का गैस इसमें जा रहा है। और कहीं स्टिकर अगर लिखा नहीं है, तो सपोज़ अगर यहाँ पे स्टिकर नहीं है आपके मशीन में, तो आप कंप्रेसर खोल के देख लें कंप्रेसर में रहता है कितना नंबर गैस होता है। इस चीज़ का ध्यान देना होगा हमेशा।